रेफरेंडम 2020 नूं लैके भारत सरकार ने ब्रिटिश सरकार नूं एक चिट्ठी लिखी है 12 अगस्त नूं होण वाली कॉन्फ्रेंस ते रोक लाई जावे। दरअसल रेफरेंडम 2020 नूं लैके भारत सरकार ने ब्रिटिश सरकार नूं घेरिया, एक चिट्ठी लिख 12 अगस्त नूं होण वाली कॉन्फ्रेंस ते रोक लाउण लई कहा। उन्होंने कॉन्फ्रेंस करन वालियां नूं एक हिदायत दित्ती है कि जो भी कॉन्फ्रेंस कीती जावे कानून दे दायरे विच होनी चाहीदी है। इस कॉन्फ्रेंस से बोलते हुए अकाली दल के बुलारे दलजीत सिंह चीमा ने कहा कि भारत एक सवरेन देश है अते किसी भी देश नूं ए हक नहीं कि वह दूजे देश दियां गलत गतिविधियां अपने देश विच होण देवे या पनपन देवे। इसलिए जो भी लेटर भारत सरकार ने लिखा है वह बिल्कुल जायज है, क्योंकि पंजाब पहला ही बथेरा संताप भुगत चुकया है इस रेफरेंडम नाल। इस कॉन्फ्रेंस नाल जिथे लोगों विच गलत संदेश जाता है उत्थे ही लोगों दीआं भावनावां भी आहत हुंदीआं ने। और किसी भी देश नूं अपने धरती दे उत्ते किसी होर देश नूं अगर तोड़न की कोई गल करता है तो उहदी आग्या किसी भी कंट्री नूं नहीं देनी चाहिए। कल भारत की सरकार ने भी यूके की गवर्नमेंट को प्रोटेस्ट किया कि जिहड़ा 12 अगस्त नूं रेफरेंडम 2020 हो रहा वो अलाउ नहीं करना चाहिए। और मैं भी यह महसूस करता कि यह सही गल है, किसी भी देश को किसी दूसरे देश के अंदर यहोजी गतिविधि को बढ़ावा जोड़ा वो नहीं देना चाहिए, क्योंकि हिंदुस्तान के लोग पंजाब के लोग कोई भी रेफरेंडम 2020 का हमायती नहीं है। ना इतने कोई खालिस्तान की गल करता, लोग अमन से शांति के नाल रहना चाहते हैं। ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ ਦੂਜੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਚੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠੱਲ ਪਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਜਿਹੜਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਸਟੈਂਡ ਲਿਆ ਉਹ ਸਹੀ ਹੈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਹਦੀ ਸਪੋਰਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਤਾਂ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਏਜੰਸੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬੇਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਚਾਲ ਹੈ, ਇਸ ਚਾਲ ਨੂੰ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕੰਡੈਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਾ ਤਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਮੰਗ ਹੈਗੀ, ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵਜੂਦ ਹੀ ਹੈਗਾ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਲਾਉਡ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਦੇਖੋ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਡਰਾਮੇ ਕਰ ਰਹੀ, ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਖੱਬੇ ਹੱਥ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕਿ ਸੱਜਾ ਹੱਥ ਕੀ ਕਰ। ਕੋਈ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਪੋਲਿਸੀ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਪਲੈਨਿੰਗ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਖਬਰਾਂ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੇ ਆ ਮੰਤਰੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੇ ਦੌੜਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਆ, ਔਰ ਪਬਲਿਕ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋ। ਜਿਹੜਾ ਸਿਸਟਮ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੈਗੂਲਰਾਈਜੇਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ, ਉਹ ਪਾਲਿਸੀ ਸਾਡੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਡੇਢ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ। ਲੇਕਿਨ ਖਬਰਾਂ ਬਣਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਧਮਕਾਉਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਢਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ, ਦੁਕਾਨਾਂ ਨੂੰ ਢਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਡਰਾਮੇਬਾਜ਼ੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ ਹੋ ਰਹੀਆਂ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਥਿਤੀ ਹੈ ਬੜੀ ਹਾਸੋਹੀਣੀ ਹੈ। ਅੱਗੇ ਕਿੰਨੇ ਹੀ ਮੌਕੇ ਆ ਚੁੱਕੇ ਆ ਕਿ ਕਦੀ ਕੈਬਨਿਟ ਦੀ ਸਬ ਕਮੇਟੀ ਬਣਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਦੋ ਮੰਤਰੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਰਿਪੋਰਟ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਮੰਤਰੀ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਡਰਾਮਾ ਕਰਦਾ, ਔਰ ਫਿਰ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਅਖੀਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਰੋਕ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਹ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਕੰਮ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਤਰੀ ਸੋਚ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ? ਪਹਿਲਾਂ ਇੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਚਿੰਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਉਣਾ, ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਕਰਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜ਼ਬਰ ਜ਼ੁਲਮ ਢਾਉਣਾ, ਕੀ ਇਹ ਇੱਕ ਮੰਤਰੀ ਵਾਸਤੇ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ? ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਫ਼ੀ ਵੀ ਮੰਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ, ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਬਲਡੋਜ਼ਰਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਬਾਕੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਚਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਲੇਟਦੇ ਰਹੇ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਆਈ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਲਿਖਤੀ ਮਾਫ਼ੀ ਵੀ ਮੰਗਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਗਲਤੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਮੰਤਰੀ ਦੀ ਓਵਰ ਐਕਟਿੰਗ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਨੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ। ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਚੁਣੇ ਹੋਏ ਨੁਮਾਇੰਦਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਵਰਤਾਰਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨਿਵਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮੰਦਭਾਗ, ਪਰ ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਦੀ ਵੀ ਗਲਤੀ ਹੈ। ਜੋ ਪ੍ਰਧਾਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੋਈ, ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਨੂੰ ਸਬਕ ਸਿੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਜਾਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਕੁਛ ਐੱਮ ਐੱਲ ਏ ਸਾਹਿਬਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਇਹ ਕੁਛ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ
मुख्यमंत्री के दफ्तर तो रंग मोड़ दिता गया कि तुम अंदर नहीं जा सकते मोबाइल लैके, उन्होंने भी छड़ के वापस जाना पिया। जिते प्रधान नहीं बढ़न दिता उत्थे एम एल ए कहू जाते हैं, इन्हों आप सोच लेना चाहिए कि बेचारे अपनी इज्जत आप बचा के रखन, क्योंकि सरकार जी है ये शाही सरकार, इतने चुने हुए लोगों का नुमाइंद कोई थान नहीं हैगी, कोई इज्जत नहीं हैगी, इस करके अपनी इज्जत एम एल ए आप बचानी चाहिए। देखो ऑलरेडी बहुत वड्डी बेइंसाफी पंजाब दे नाल हुई है, इको एक देश दे विच उदाहरण है कि जिथे सूबा बन गया लेकिन इन्ने साल सूबा बन तो बाद भी उहदी राजधानी 50 सालां दे विच भी अज साडी जिहड़ी है उह नहीं दित्ती। और उस तो वड्डी ज्यादती है कि पंजाबी मां बोली का भी बहुत बुरी तरह के नाल काम जिहड़ा है वह चंडीगढ़ के विच कीता जा रहा, उहदे विच इंग्लिश नूं जिहड़ा एक भी बंदा चंडीगढ़ का इंग्लिश नहीं बोलता, इंग्लिश नूं उत्थे जिहड़ी है ऑफिशियल लैंग्वेज बना दिता गया, पंजाबी नूं जिहड़ा हैगा उत्थे बहुत बुरी तरह के नाल इगनोर किया गया। और हुण जिहड़ा सिख बीबियां वास्ते हैलमेट का भी मुद्दा है, वह भी मैं समझदा कि प्रशासनिक नलायकी है बहुत वड्डी कि प्रशासन ने अपने पद्धर के उत्ते जिहड़ी हैगी है अमेंडमेंट करके जिहड़ी हैगी है नोटिफिकेशन जारी करके धर्म की परिभाषा बदल दी। किसी भी एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट को अधिकार नहीं हुंदा कि वह किसी के धर्म की परिभाषा बदल देवे। जिथे वर्ल्ड सिख बीबिया सी उत्थे नाल सिख वेमेन वीरिंग टर्बन, तुसीं अपनी सोसाइटी आप देखो कि साढ़े 0.01% भी बच्चियां जिहड़ियां वह टर्बन नहीं पाउंदियां, सारियां दुपट्टा जां चुन्नी लैंदियां, तो इहदा मतलब 99.9% बच्चियां नूं तुसीं एक प्रशासनिक अमेंडमेंट करके तो उहदी परिभाषा तो सिख बीबियां दे विच्चों बाहर कढ दित्ता कि उह सिख नहीं। और किसी भी प्रशासनिक डिपार्टमेंट नूं की अधिकार हुंदा कि वह धर्म की डेफिनेशन जिहड़ी है इस तरह तब्दील कर दे। इहदा बहुत 60-40 की रेशो सी, उहदा भी बेड़ा गर्क इन्होंने चंडीगढ़ के प्रशासन ने कर दिता। सारे पासे पंजाब दे नाल बहुत वड्डी ज्यादती हो रही है जिहड़ी मैं समझदा कि सहण तो हुण बाहर है, और उल्टा उत्ते नमक छिड़किया जा रहा दूजे स्टेटां वल्लों कि इत्थे ट्राई सिटी की एक कोई बोर्ड बनाया जाए सांझा होर बनाया जाए, ये चीज़ां नहीं होनी चाहिए। एक मैनूं इस गल का बहुत वड्डा अफसोस है कि श्रोमणी अकाली दल भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने एक बहुत विजनरी फैसला लैके पंजाब के इतिहास में सिख कौम के इतिहास में दुनिया तक पहुँचाने वास्ते वड्डियां यादगारां बनियां सी। विरासत ए खालसा कायम की, चप्पड़चिड़ी के विच बाबा बंदा सिंह बहादुर की यादगार कायम की, वड्डे घल्लूघारे की छोटे घल्लूघारे की श्री दरबार साहब के बाहर विरासती मार्ग स्थापित किया गया। अज मैनू अफसोस होया जदों मैं अखबार पढ़ रहा सी कि हुण सरकार वल्लों हथ खड़े किए जा रहे हैं कि इन्हां नू संभालण दे साडे कोले पैसे नहीं, असी इन्हां नू प्राइवेट अदारियां नू दे रहे। उहदे चप्पड़चिड़ी का भी नाम लिखा होया, वड्डे घल्लूघारे की यादगार का भी, छोटे घल्लूघारे की यादगार का। मैं समझदा कि इस तों वड्डी नलायकी सरकार की हो नहीं सकती, असी इहदे फैसले नू कंडेम करते हैं और सरकार नूं उहदी जिम्मेवारी का अहसास कराने कि यह जिहड़ी विरासत नूं संभालना यह सरकार की बहुत वड्डी जिम्मेवारी। सरकार के जिहड़े मंत्री है कल्चर के वह रोज़ दमगजे मारते हैं कि असी इन्नियां साइट्स आइडेंटिफाई कर लिया जिहड़ा असी टूरिज्म का सर्कट बना रहे, तो जिहड़ियां चीज़ां असी जिहड़ियां वड्डियां कायम कीतियां वह तुसीं प्राइवेट हत्थां नूं दे रहे हो, तो लोगों नूं तुसीं समझ बाग दिखा रहे हो कि असी इन्ना वड्डा टूरिज्म का सर्कट बना रहे हैं, इन्नियां साइट्स आइडेंटिफाई कर लिया। ये जिहड़ी अज दी ये खबर है एड्डी वड्डी जिहड़ी अज वड्डियां अखबारां दे विच लगी है, ये मैं समझदा कि सरकार की जिहड़ी नीति है ऑलरेडी पहला इन्होंने किताबां दे विचों इतिहास खत्म करने की कोशिश की, उहदा असीं विरोध किया, वह फैसला इन्हों बदलना पिया। हुण जिहड़े साडे विरासती स्थान है उन्हां नूं इस तरीके जिहड़ा वह प्राइवेट हत्थां विच दे के मैं समझदा कि अपनी जिम्मेवारी तो सरकार भज रही है। जे सरकार जिहड़ी अपनी विरासत नूं भी संभाल नहीं सकदी उहनूं छड्ड देना चाहिए। होर तुसीं की करोगे लोगों का जे तुसीं ये भी चीज़ां जिहड़ियां हज़ारां करोड़ रुपया ला के साडी सरकार ने कायम कीतियां सी अज उहनां नूं तुसीं कायम भी नहीं रख पा रहे, तो मैं समझदा इन्हां नूं बने रहिण दा कोई हक नहीं, इन्हां नूं झूठ मारन तों सबज बाग दिखाउण तों ग्रेज करना चाहिए।
अपनी जिम्मेवारी करके ये फैसला वापस लेना चाहिए। बुरज जिहड़ा चप्पड़चिड़ी का और वड्डे घल्लूघर छोटे घल्लूघर का इन्हां यादगारां नूं आप संभालना चाहिए। देखो अध्यापक वर्ग जिहड़ा बड़ा जिम्मेवार वर्ग है, मैं समझदा कि उहदे उत्ते ज़्यादा पाबंदियां लाउणियां जिहड़ियां चाहे ड्रैस कोड नूं लै के जां होर चीज़ां नूं लै के कदी भी वाजिब नहीं हुंदी। उहनां नूं अहसास है इस गल का कि उहनां दी जिम्मेवारी की है, रोल मॉडल के तौर पर किवें रहिण। जे किसी पद्धर के उत्ते कोई नवा अध्यापक कोई गलती भी करता तो उहदे सीनियर उहनूं समझाउण वास्ते उत्थे मौजूद है। इसलिए मंत्री साहब नूं जिहड़े वड्डे काम है महकमे दे उहनां वाले पासे वध ध्यान देना चाहिए। ये काम मेरा ख्याल है कि वह अपने आप से क्योंकि जिम्मेवार वर्ग है, पढ़िया लिखा वर्ग है, बुद्धिजीवी वर्ग है, उहदे ते छड्ड देना चाहिए कि ठीक लगता समाज के जिम्मेवारी का उन्होंने अहसास है वो आपे करते हैं।